आप सभी स्टूडेंट का आरकेसी पर स्वागत है। इलाहाबाद हाईकोर्ट टाइपिंग के अंतर्गत जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है उसके लिए जो इंस्ट्रक्शन आया है उस पर बहुत से स्टूडेंट ने क्वेरी किया कि सर एक छोटा सा वीडियो इस पर बना दीजिए। तो मेनली तो इसमें कुछ है नहीं, पर कुछ पॉइंट है जहाँ पर कुछ कन्फ्यूजन है। तो मैं स्टार्टिंग से शुरू करता हूँ कि जो पहला कॉलम है कि आपको जो वहाँ पे टाइम मिलेगा उस दौरान में इंग्लिश टाइपिंग और हिंदी टाइपिंग के दौरान में आपको एग्जामिनेशन हॉल से कहीं बाहर नहीं निकलना है। एकदम ध्यान रखना कि डोंट लीव द एग्जामिनेशन हॉल ड्यूरिंग गैप पीरियड ड्यूरिंग टेस्ट। absence इन एनी इंग्लिश या हिंदी टाइप टेस्ट शैल बी ट्रीट एज एब्सेंस इन देयर एंटायर टेस्ट, कि आप एब्सेंट हो जाएंगे। ठीक है, तो इसको ध्यान रखना है कि आपको कहीं भी बाहर निकलना नहीं है, आराम से वहीं पे वेट करना है। दूसरा जो पॉइंट उन्होंने रखा है कि 300 वर्ड प्रोवाइड किया जाएगा, वो तो पहले भी उन्होंने बोला था 10 मिनट के अंदर आपको टाइप करना है। तीसरा जो पॉइंट है 250 वर्ड प्रोवाइड इन हिंदी टाइपिंग टेस्ट विद इन 10 मिनट्स। ओके, तो ये भी क्लियर है। मंगल, चौथा जो कॉलम उन्होंने रखा है कि मंगल स्क्रिप्ट दिया जाएगा हिंदी के लिए, ये भी क्लियर, इसमें कोई डाउट नहीं है। ठीक है। पांचवा है कि मैक्सिमम नंबर प्रोवाइड इन टेक्स्ट, कि आपको मैक्सिमम नंबर कितना मिलेगा, तो 25 मार्क्स मिलेगा, चाहे वो इंग्लिश हो चाहे वो हिंदी हो। ठीक है, तो ये एकदम क्लियर है कि जो उन्होंने वर्ड प्रोवाइड करवाया है उसके हिसाब से आपका सारा चीज फॉलो होगा। छठा नंबर है कि ऑन स्क्रीन कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट काउंट डाउन टाइमर शो ऑन स्क्रीन, कि आपको एक टाइमर वहां पे शो करते रहेगा कि आपका क्या टाइमिंग लेफ्ट हो रहा है, कितना बच रहा है, वो दिखते रहेगा। तो आपको टाइमिंग का भी ध्यान रखना है। सातवां नंबर है कि इफ द कैंडिडेट कंप्लीट द पैसेज, अगर आप पैसेज को कंप्लीट कर लेते हैं बिफोर 10 मिनट्स तो कैंडिडेट हैज टू इमीडिएटली प्रेस इन टाइपिंग टेस्ट बटन। तो इसमें थोड़ा सा ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आपका समय से पहले टेस्ट हो जा रहा है तो आप पहले सबमिट कर सकते हैं, पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि 300 वर्ड अगर टाइप कर रहे हैं तो 300 वर्ड हमारा टाइप हो जाना चाहिए। ये नहीं कि मैं 6 मिनट में टाइप कर दिया और सबमिट कर दिया और पता चला कि मेरा 279 वर्ड ही हुआ, 270 वर्ड ही हुआ, तो ये कभी भी नहीं। आपको 300 वर्ड टाइप करना होगा एकदम केयरफुली होके। ये वही टाइप कर सकेंगे जिन्होंने बहुत ही अच्छे से प्रयास किया है, बहुत अच्छा प्रैक्टिस किया है, क्योंकि एक एक वर्ड का वैल्यू है। ये बार बार उन्होंने इंस्ट्रक्शन में दे रखा है कि 300 वर्ड प्रोवाइडेड इन इंग्लिश, आपको 300 वर्ड टाइप भी करना है, क्योंकि उसी हिसाब से वो रूल फॉलो होगा। ठीक है, आप पास करेंगे। अगर नंबर कम होगा तो आपका यहाँ नंबर बेसिस है, ये नंबर आपका काम आने वाला है। तो अगर जिनका अच्छा स्पीड है तो हड़बड़ाहट में जल्दी से सबमिट मत कर देना, ध्यान देना कि हाँ हमने लगभग पूरा टाइप कर लिया कि नहीं, ये एकदम बहुत ध्यान देना है। सातवां नंबर पे है हड़बड़ा कर भाई, ये जो इमीडिएटली प्रेस द बटन है एंड करने वाला, ध्यान से। ठीक है, इसमें कोई हड़बड़ाहट नहीं होनी चाहिए। आठवां नंबर है कि कैंडिडेट विल हैव टू ऑप्शन मेक करेक्शन, कि आप करेक्शन कर सकते हैं इंटायर ड्यूरिंग टाइम, कि करेक्शन इन द वर्ड टाइप एनी टाइम ड्यूरिंग द इंटायर ड्यूरेशन ऑफ द एग्जाम, कि आप कहीं पर भी करेक्शन कर सकते हैं। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपका 10 नंबर जो बिफोर स्टार्ट द एक्चुअल टाइप टेस्ट प्रैक्टिस, मतलब कि आपको 5 मिनट का एक डेमो सैंपल मिलेगा जिसको कि आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, अपना हाथ को फ्री कर सकते हैं, ये आपको 5 मिनट का वहां पर डेमो मिल जाएगा। एक इन्होंने 11 नंबर लिखा कि चेक कीबोर्ड सिस्टम इफ एनी फॉल्ट फील कॉन्टेक्ट एग्जाम हॉल एग्जामिनर, कि अगर आपको कुछ लगता है कि कुछ फॉल्ट है हमारा, तो आप एग्जामिनेशन हॉल में जो आपका वहां पे एग्जामिनर होंगे, इन्वेस्टिगेटर होंगे, उनको बोलिए कि सर थोड़ा सा मेरा ये चेक कर लीजिए। ठीक है, उसके बाद डोंट ट्राई टू कॉपी एंड हेल्प अदर्स, कि आपको किसी और का हेल्प नहीं करना है, ना ही किसी का कॉपी करना है, ना ही हेल्प करना है। आपको अपना बेस्ट देने का प्रयास करना है, दूसरे स्टूडेंट के चक्कर में नहीं रहना है, अपना बेस्ट देना। इन्होंने 13 नंबर में एक दिया इंस्ट्रक्शन कि पुट सिंगल स्पेस बिटवीन 2 वर्ड्स, तो ये तो सभी लोग करते आ रहे हैं, इसलिए इसके लिए टेंशन नहीं लेना। डिजेबल की क्या है इनका, वो मैं बता दे रहा हूं। एस्केप की, फंक्शन की, टैब की, इंसर्ट की, डिलीट की, होम की, एंड की, एंटर की, कंट्रोल की, मेनू बार, ये सब डिजेबल होगा। ठीक है, टाइपिंग के दौरान आपको ये ध्यान रखना है। उसके बाद ये कहता है कि लेफ्ट आउट वर्ड ड्यूरिंग टाइपिंग एंड स्पेल मिस्टेक इज फुल, है कि जो वर्ड छूट जाएंगे वो सारे फूल में जाएंगे, स्पेलिंग एरर होगा वो सारा फूल में जाएगा, ये सबके साथ होगा। ये होता भी है एग्जामिनेशन हॉल में, तो आपको ध्यान देना है। ठीक है, सबमिट बटन ऑल टाइम इनेबल, सबमिट बटन आपका हमेशा इनेबल रहेगा। ओके, कैंडिडेट आर रिक्वायर्ड टू क्लिक ऑन आई एम रेडी टू बिगिन, जब आपको स्टार्ट करना है तो आपको इस पर क्लिक करना है, कैंडिडेट आर रिक्वायर्ड। ओके, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, तो आपको धैर्य से करना है। ठीक है,
इसके बाद एडिशनल इंस्ट्रक्शन की अगर आपको कोई इंस्ट्रक्शन और एग्जामिनेशन हॉल में वहां पर मिलेगा तो वो वहां पर देंगे, तो उसको धैर्य से सुनना है, क्योंकि आपके पास टाइम मिलेगा, उसको बढ़िया से सुनिएगा, क्योंकि एक एक बात वहां पर का बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कभी भी ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं जाना, ये मेरा बेस्ट सजेशन है आप लोग को कि आपने तैयारी बहुत अच्छा कर लिया, सब चीज आपका अच्छा है, पर ओवर कॉन्फिडेंस कभी नहीं कि मैं बहुत अच्छा मारता हूं। आपको अपना बेस्ट देना है एग्जामिनेशन हॉल के लिए, ठीक है। तो कोशिश करना है कि एकदम अच्छे से, कोई हड़बड़ाहट नहीं, सब चीज आपके हाथ में है, ठीक है ना। टाइमिंग का खेला है, पैसेज का खेला है, वर्ड का खेला है, एक एक वर्ड आपके लिए इसमें कीमती है। समय आपको मिल रहा है, अच्छे से करना। इंग्लिश 300 वर्ड, हिंदी 250 वर्ड, अगर बेस्ट एक्यूरेसी रहा तो 25 नंबर तो आपको दोनों में मिलेंगे, 25-25, ठीक है। कोई भी डाउट होगा आपको एग्जामिनर वहां होंगे एग्जामिनेशन हॉल में, पहले ही पूछ लेना, कीबोर्ड वगैरह बढ़िया से चेक कर लेना, किसी तरह का कोई डाउट नहीं होना चाहिए, और आपको अपना बेस्ट देके निकलना है। ये आपको वादा करना होगा आरकेसी से, और इसी वीडियो पे आप वादा कीजिएगा, एक लाइक बटन दबाना, मुझे लगे कि हाँ आपने मेरे से वादा किया है कि मैं अपना बेस्ट देके निकलूंगा। किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो को 2-3 बार सुनना और अपना बेस्ट देके निकलना, क्योंकि हमसे हार्ड वो नहीं होगा। मैंने 2-3 स्पेशल टेस्ट भी आपको करवाया है जिसमें जजमेंट रिलेटेड मैटर भी थे, ठीक है ना। तो उससे हार्ड वहां पैसेज नहीं मिलने वाला है, मैटर्स जो भी होंगे आरकेसी से हल्का होगा। तो अपना बेस्ट देने का प्रयास करना और कोई भी तरह का दिक्कत नहीं होगा। एवरीथिंग क्लियर है, वीडियो को एक बार नहीं 2-3 बार सुन लेना। कोई भी तरह का डाउट होगा 2-3 बार सुनोगे, आपके माइंड में एकदम क्लियर बैठ जाएगा कि अच्छा ये चीज है। इंस्ट्रक्शन सामने लेके बैठना, थोड़े से इसमें छोटे होंगे, क्योंकि मुझे जो प्रोवाइड हुआ वो कलरिंग करके कोई स्टूडेंट ने दिया। ओके, ठीक है, बेस्ट ऑफ लक फॉर ऑल।